सेम फली की सब्ज़ी आपने कभी ना कभी खाई होगी, जो कि बहुत ही खाने में स्वादिष्ट होती है। और ये जो बीज देख रहे हो, ये उसी का बीज है जो देखने में अंकुरित जैसा लग रहा है, पर ये अंकुरित नहीं है। और हम लोग इसको यहाँ पे लगाने वाले हैं। और जो इसको लगाने के लिए जो टाइम रहता है, इसको ना ही तो ज़्यादा गर्मी चाहिए होती है और ना ज़्यादा सर्दी। और जो अभी जो टाइम चल रहा है, जो मार्च का लास्ट वीक है, इसमें ना ही तो अभी गर्मी ज़्यादा पड़ेगी और ना ही सर्दी, तो हम लोग यहाँ पे इसको लगाएंगे।